بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ہن میں دعوت دیاں گا خطیب پاکستان قاری اسماعیل عتیق صاحب، ذرا بیداری دا ثبوت دیو۔ نعرہ تکبیر عظمت مصطفی مقام مصطفی قاری اسماعیل عتیق صاحب۔ أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَن يَنقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ۔ اللہ تعالی دی حمد و ثنا، حمدا ثناواں، کبریائی بڑائی تعریفات اللہ وحدہ لا شریک دی ذات واسطے ہے۔ بے شمار لا تعداد، بے حد و حساب درود و سلام امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات اقدس تے علاقہ برد معزز علماء تشریف فرمان نے آج دا ساتواں سالانہ پروگرام دے معاونین انتظامیہ اور محترم بھائی محمد ایوب انور ویس صاحب حافظہ اللہ تعالی، جن جن بھائیاں نے جو جو محنت محبت کیتی ہے، مولانا محمد اسلم ربانی صاحب، محترم مولانا قاری محمد ثاقب ربانی صاحب، اور اسٹیج تے تشریف فرمانے فضیلت الشیخ حکیم ابو سفیان حمزہ جٹ صاحب حفظہ اللہ تعالی، اڈا رنگ شاہ بیت الحمد دے خطیب اسلام قاری امجد جاوید صدیقی صاحب، شاعر توحید و سنت قاری احمد اقبال شاہین صاحب، علماء طلباء سامعین، میرے تو قبل خطیب پاکستان قاری احمد حسن ساجد صاحب حفظہ اللہ تعالی، بلبل قرآن مولانا محمد سلمان شریف الابادی صاحب، خطاب فرما چکے نے منٹاں والی گفتگو، تھوڑے ٹائم اندر چند باتاں جو بھائیوں نے ڈیوٹی لگائی ہے، قاری امجد صاحب بھی موضع تلی تو تشریف فرما، اللہ پاک سبنا دی حاضری قبول فرمائے، اج دے پروگرام نو نجات دا ذریعہ بنائے، آمین۔ کو حضرات، ربیع الاول دا مہینہ ہے، اس مہینے دی 12 تاریخ امام الانبیاء دنیا تو تشریف لے گئے، ربیع الاول اندر ہی پیدا ہوئے، 63 سال 4 دن کچھ گھنٹے وقت گزار کے حضور دنیا تو تشریف لے گئے۔ بڑے بڑے انبیاء نبی رسول آئے، اللہ پاک نے جو ڈیوٹیاں لگائیاں، ڈیوٹیاں وقت گزار کے اللہ پاک دی ملاقات لی تشریف لے گئے۔ بڑے بڑے اولیاء اور رحمان آئے، وہ بھی تر گئے، بڑے بڑے گناہگار آئے، وہ بھی تر گئے۔ اللہ کرے رب سانو جب تک زندہ رکھے دین اسلام تے، جدو موت آئے خاتمہ بالخیر فرمائے، اچھی آمین کہو۔ حضرات، مر جانا ہے، کوئی قرآن پڑھتا فوت ہوئے گا، کوئی نمازہ پڑھتا فوت ہو جائے، کوئی حج عمرہ کرتا فوت ہو جائے، یہ نصیبے دی بات ہے۔ تے کئی شراباں پیندے مر جان گے، بدکاریاں کرتے مر جان گے، گانا موسیقی حضرات فلمہ ڈرامے ویندے مر جان گے، تے ذرا سوچو کیسی اچھی موت ہے، ادھر بندہ سجدے پہ آوے تے روح قبض ہو جائے۔ ذرا کہو ہاں سبحان اللہ۔
बैतुल्ला दे अंदर उमरा करदे आ फौत हो जाए, हज करदे आ फौत हो जाए, हजरात कुरान पाक दी तलावत करदे आ कलमा पढ़दे आ मौत आ जाए। ईमानदारी ना दसो कामयाबी वाली मौत है कि नहीं, जरा बां चुको बस थोड़ा जा मेरे वरी भी जाग लो ते इंशाल्लाह मैं फिर जल्दी गल मुका दांगा। बड़े बड़े लोग वेखे ने जिहड़े अपनी जिंदगी दे अंदर गंदी मक्खी ते मच्छर जिस्म ते नहीं बहन देंदे, इतने नखरे नाज नाल जिंदगी गुजारने वाले, आखिरी वक्त आया हजरात पागल हो गए ने। खुदा दी कसम गलियां चो ऐ गंदियां नालियां दा पानी पींदे पींदे धक्के खांदे गटरां दा डुब के मर गए ने, इंज दे लोग भी वेखे ने। हजरात मेरी तरफ वेखो, अल्लाह पाक जब तक जिंदगी दे ईमान वाली इस्लाम वाली, जदों मौत आए जबान ते कलमा जारी हो जाए आमीन कह लो। चंगी मौत दी दुआ करना जायज है, वैसे बद दुआ करना मर जावा मैं, बाज दफा बंदे बुढ़िया तो तंग आके आंदे ने मैं मर जावा चंगा है, ते बाज दफा बुढ़िया बंदे तो तंग आके आंदियां ने इंज नहीं कहंदी मैं मर जावा, आंदी ने लोकां दे मरदे ने गौरे तू कदों मरना है। हजरात बद दुआ करना मौत मंगना मना है, एक ही सूरत अंदर जायज है, शहादत दी मौत मंगो या ईमान दी हालत अंदर या कलमा पढ़दे हैं मौत कुरान पढ़दे हैं, यानी इंज दी चंगी मौत मंगना जायज है। मेरी गल समझ आ रही है हजरात? ए चीचा वतनी दे एक बुजुर्ग साढ़े उस्ताद जोर दी नमाज वास्ते अजान दे रहे ने, अजान देंदिया देंदिया अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, ए दो जुमले मुकम्मल कीते ते नाल ही गिर पे, ए मैक स्टैंड पकड़ गए ना जमीन ते गिर गए। दूसरा एक बाबा बैठा सी उन्हें जल्दी जल्दी अजान मुकम्मल कीती ते जो पानी मंगवाया गया मस्जिद अंदर पहली साफ अंदर मेहराब दे कोल अजान देंदे ही डिगे ते रूह निकल गए। जरा कहो सुभान अल्लाह, जदों इंज दी मौत आएगी ना या अय्या तो हन्नफसुल मुतमईन इरजई इला रब्बिके रासियतम मरसिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। खुदा दी कसम कही आंदे ने मौलाना साडी अम्मा ना पंज वक्त दी नमाज पढ़न वाली तहज्जुद गुजार ते जदों फौत होई है उंदी जुबान ते कलमा जारी सी। हजरात गल्लां करदे ने ना लोग सुभान अल्लाह, ते कही आंदे ने जी बाबा साडे अज नमाज तहज्जुद पढ़ीए ते फिर फजर पढ़ीए, फजर जदों पढ़ के आए ने ते बस डिगे ने, ते अल्लाह करे रब सानू भी जदों दुनिया तो बुलाए ते आखरी नमाज असी बा जमात पढ़ी होए आमीन कहो। हजरात मेरी तरफ देखना तवज्जो फरमाना, सऊदी अरब का शहर है अबहा, किस्मत और मुकद्दर दी बात है, एक नौजवान लड़की दी शादी है ते निकाह हो गया, बरात आई है, बरातियां नु खाना भी खवा लिया, गड्डी मोड़ के उन्हें दरवाजे दे नाल ला ली, ते हुन रुस्ती दा टाइम है, बेटी नु मां बाप बहन भाई रिश्तेदार अलविदा कर रहे कि गड्डी च बिठाइए निकाह हो गया खाना भी खा लिया धी नु रुखसत कर दईए। जिन्हां दीआं दो बेटियां नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो धीआं दी अच्छी तालीम और तरबियत दे बाद मां बाप शादी करके अगे अलविदा करन, खुदा दी कसम रब जन्नत भी देवेगा, जन्नत अंदर हुजूर दा गवांड भी अता कर देवेगा। फिर तो सुभान अल्लाह, मैं जिहड़ी गुजारिश करना चाहना मेरी तरफ वेखना, कुरान आंदा है फरमाया कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफिरून मिनहु فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ। जिथे जिंदा टाइम अल्लाह पाक ने लिख दिता, मौत ने आके पंजे कट देने ने, मां बाप बहन भाई रिश्तेदार इस नई नवेली दुल्हन लड़की नु अलविदा कर रहे, ते सारे अजीब जिहा मंजर है। हजरात जदों बेटी जम के जवान भाइयां दे वेड़े अबू दे वेड़े अंदर हुई है, इंज दा रुखती दा टाइम आए किते बारो अब्बा रो रहा, किते अम्मा रो रही है, किते बहन भाई रो रहे ने, सहे
सहेलियां रो रही, रिश्तेदार रो रहे, अजीब जिहा मंजर हुंदा मेरी तरफ वेखिया जे। बेटियां अमानतां ने, धीआं अमानतां, बेटियां परदेसना ने गल सुनिया जे। अल्लाह दी रहमत हुंदियां ने, धीआं ते परौणियां हुंदियां ने, एहसास ते इज्जत हुंदियां ने, धीआं ते परौणियां हुंदियां ने। मां नाल वफावां करदियां ने, बाबा ली दुआवां करदियां ने, मां बाप दी हिम्मत हुंदियां ने, धीआं ते परौणियां हुंदियां ने। जद डोली विच बह के जांदियां ने, वेड़ा सुंजा कर जांदियां ने, वेड़े दी रौनक हुंदियां ने, धीआं ते परौणियां हुंदियां ने। मैं अर्ज करना चाहना, बेटी नूं अलविदा कर रहे ने, जदों बेटी दरवाजे दे करीब पहुंची, हजरात अचानक कन्नां दे अंदर आवाज गूंजन लग पई, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अजान होन लग पई। ए दुल्हन बेटी उठ दे पैर रुक गए, इत्थे ही खड़ी हो जांदी है। बाप आंदा बेटी ये गल की है? बेटी आंदी अब्बा जान अजान हो रही है, जरा अजान दा जवाब दियो। हजरात अजान मुकम्मल होई है, धीआं वाले ओ गल सुनिया जे, बेटी तू वापसी मुड़ पई, पर आंदे ने नी मां जमीए बहना की बन गया, वापसी क्यों तुर पई है? अब्बा आंदा की गल है? बेटी आंदी बाबा अजान हो गई है, पहले नमाज पढ़ांगी, रुस्ती बाद अंदर होवेगी, पहले नमाज अदा करांगी, बाद अंदर रुस्ती होएगी। बाप आंदा बेटी अगे जाके पढ़ लवी। फरमाया अबू जी ना, जिंदगी दा कोई पता नहीं किस मोड़ ते बेवफाई हो जाए। अब्बा जान पहले मैं नमाज पढ़नी है। कदी ए भी बह के सोचे आई, बाकी कितनी जिंदगी रह, कट्टे वजे ते बकरे, मकई ते पट्ठे, चारे इधर ही तुरया फिरदा है। कदे ए भी खाद किन्नी, स्प्रे किन्नी, पानी कदू लाउणा, बस सारी जिंदगी इंज ही गुजार लेनी है। कदे ए भी बह के सोच आई, बाकी कितनी जिंदगी रह गई है। कुल्लु मन अलैहा फान वाली गल जिन तेरे तो ले गई है। ओ इंज कोठियां यार बनाइया ने, नाले बिल्डिंगा खूब सजाइया ने, इंज लत्तां यार जमाइया ने, जिवें सनद जीवन दी ले लईए। ए चौड़ा होके, सीना चौड़ा करके, बेपरवाह ते लापरवाह होके तुरिया फिरदा, जिवें मरना ही नहीं, दुनिया तू जाना ही नहीं। हजरात मेरी तरफ वेखिया जे, इंज लत्तां यार जमाइया ने, जिवें सनद जीवन दी ले लईए। कदे ए भी बह के सोच आई, बाकी कितनी जिंदगी रह गई है। कुल्लु मन अलैहा फान वाली गल सिन तेरे तो ले गई है। बेटी आंदी बाबा पहले नमाज पढ़ांगी, रुस्ती बाद अंदर होवेगी। हजरात वुजू कर लिया, मुसल्ला डालिया, सहेलियां आंदियां ने मेकअप, ये ब्यूटी पार्लर मेकअप कीता, जाया हो जाएगा। आंदी जाया हुंदा ते हो जाए, नमाज जरूरी है। इन्हें नबी पाक दी सुन्नत बा मुताबिक अच्छी तरह वुजू कीता। हजरात वुजू करके मुसल्ला डालिया, नमाज पढ़दिया पढ़दिया आखिरी रकत दा आखिरी सजदा, खुदा दी कसम ओ
टाइम आ गया जड़ा मेरे तुहाडे ते आण वाला है। आखरी सजदे अंदर नमाज पढ़दे आ हजरात दी रूह निकल जांदी है। काफी देर गुजर गई, लोग आंदे ने गल की दुल्हन नु बुलाओ। कुछ औरतां खवातीन आईयां आके आंदियां ने बेटी उठ पै, बड़े मौके सजदे करन दे उठ पै, जवाब नहीं आया। हाथ लाया ते मुसल्ले ते गिर गई, दुहाइयां मच गईयां, कोहराम मच गया, बच्ची नु की होया। डॉक्टर नु बुलाया गया, आंदे ते अल्लाह पाक नु प्यारी हो गई है, फौत हो गई है। ओ मियां नमाज पढ़दियां सजदे दी हालत अंदर दुनिया तो तुर गई। कुल इन्नल मौत लजी तफिरून मिनहु फइन्नहु मुलाकीकुम। जिथे अल्लाह पाक लिख दे वे उथे मौत दा फरिश्ता आउणा है, जिथे लिखी उथे आउणी है। इधर मेरी तरफ वेखिया जे, कैसी प्यारी मौत है जदू बेटी दुनिया तू गई ते नमाज पढ़दी दुनिया तू गई। अल्लाह करे जिंदगी रब ईमान वाली इस्लाम वाली दे, ते जदों मौत आए खात्मा बिल खैर होए। जरा कह दियो आमीन। मैं अर्ज कर रहा किसे नहीं रहना, जिस मुर्शिद दा सी कलमा पढ़िया है वो मुर्शिद ही जदों दुनिया तू चला गया है हजरात, ते फिर असां किस बाग दी मूली आ। अल्लाह करे रब्बुल आलमीन कुरान व सुन्नत बा मुताबिक जिंदगी बसर करन दी तौफीक दे। आमीन जरा उची कहो। आमीना दे लाल दुनिया तू तशरीफ लै गए, कुरान पता की आंदा फरमाया इन्नका मैयतुन व इन्नहुम मैयतून। आमीना दे लाल दी रहलत दा तज़करा कुरान आंदा इन सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन। नबी पाक दी वफात और रहलत दा तज़करा कुरान आंदा व मा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन कबल रसूलो अफ़ाय माता औ कुतिलन कलब तुम अला आकाबिकुम व मैयन कलिब अला अकिबई है फलन यजुर अल्लाह शैया वसा यजिल्ला हुशवा करी। दुनिया इधर मेरी तरफ वेखिया जे, दुनिया अंदर बड़े बड़े नबी अंबिया रसूल आए, अपनी अपनी जिंदगी गुजार के रब दी मुलाकात लई तशरीफ लै गए। इधर मेरी तरफ वेखिया जे, बड़े बड़े आए नेक आए वह भी तुर गए, बड़े बड़े औलिया रहमान आए वह भी तुर गए। जेड़ा आया है जान वास्ते आया है। हजरात मैं अर्ज करना चाहना, ये नसामे कुदरत है, ये अल्लाह पाक का फैसला है। कुल्लु नफ्सिन साइकतुल मौत। नबी वली और आलम फाजल ते गुजरे चंग चंगेरे शागदा सब बुरे पले ते सब कीती ने कबरी डेरे। चार दिहाड़े ते कोयल वासा उड़क इथों जाना, कर ले कुछ कबर फिकर कबर कयामत ते जेड़ा ही अनत टिकाना। एक और बोलिया ते आंदा है मीम मौत दी आण के हवा बगी बस दे शहर लोगो वेरान हो गए। उल्लू बोलते ने सुंजियां बैठकां ते खाली बंदियां बाज मकान हो गए ते जिन्ना बागा दे गए टुर माली ओ सुक के टिंगरां वांग हो गए। नहीं मौत किसे नू छोड़ दीजे ते चुन चुन के कलियां तोड़ दीजे। हजरात जड़ा आया जान ली आया। आमीना दे लाल जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु
अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल दी बारा है ते मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातु वसलाम हजरात दुनिया तू तशरीफ ले गए। एक दिन नबी पाक ने अपनी बेटी फातिमा नु बुलाया, फरमाया बेटी है मैं तेरा बाबा अल्लाह पाक दी मुलाकात ली जा रहा हूं। ते बेटी सारो कतार रोन लग पई। आका फरमांदे ने बेटी है फातिमा हौसला कर दिए, ए मेरी ए बेटी ए गल सुन ले, मेरे बाद मेरे खानदान विचों सब तू पहला जन्नत अंदर तू आके मेरे नाल मुलाकात करेंगी। हजरात मेरी तरफ देखिया जे रबीउल अव्वल दी बार है, मेरे पाक पैगंबर दा सारे अम्मी आयशा दी गोद दे रसी अल्लाह ताला अन्हा अम्मा जान फरमांदियां ने आखरी आखरी नबी पाक दे अल्फाज ने अल्लाहुम्मा बिर्रफीकल आला। हजरात शिद्दत चाशत दा टाइम जदों ऊंठ दे बच्चे दे पौं जलदे ने, ऐ टाइम धुप आस्ता आस्ता तेज हो रही है, ऐ टाइम हो गया ते मेरे पाक पैगंबर दा आखरी वेला, इंज लगदा है जिवें कोई चीज उतां नूं जा रही है। ते अम्मी ऐशा बयान करदियां ने लोगो अज़हबिल वास रब्बनास, ऐ दुआ पढ़ के मैं दम करन लगी, क्योंकि जदों भी नबी पाक नूं बुखार आउंदा ऐ दम ऐ गए दुआ पढ़ के मैं दम करिया कर दी। ऐ जड़ा बुखार है आखरी 14 दिन नबी पाक बीमार रहे, ए बुखार आखर कर खुदा दी कसम ए मर्जुल मौत साबित हो जांदा है। अम्मी ऐशा फरमांदियां मैं दम शुरू करन लगी, हुजूर ने हाथ फड़ के पिछा कर दिता, फरमाया आयशा हुण दम दे टाइम मुक गए नी, हुण दमां दे टाइम मुक गए नी। आका पढ़ी जांदे ने अल्लाहुम्मा बिर्रफीकल आला, अल्लाहुम्मा बिर्रफीकल आला, ए आखरी अल्फाज ने इंज मुठियां आसा आसा इंज जमीन ते आके लगियां। इमामे कहना दुनिया तू तशरीफ लै गए, और 12 रबी दी सुबह नूर उजाला सी, 12 रबी दी सुबह नूर उजाला सी, मेरे मोहम्मद पढ़ते अल्लाहुम्मा बिर्रफीकिल आला सी। अम्मी आयशा ने इंज खिड़की ते दरवाजा खोल के आवाज मस्जिद नबी अंदर मारी, फरमाया नबी पाक दियो यारो आमिना दे लाल दुनिया ते नहीं रहे, तशरीफ लै गए ने बस इतनी गल करन दी देर है। कोहराम मच जांदा सहाबा दियां दुहाइयां पै गईयां, अमिया पूरे मदीने अंदर कयामत सुगरा बरपा हो जांदी है, सहाबा हजारों कतार रो रहे ने आमिना दे लाल दी जुदाई दा दुख ते सदमे। इधर की है क्योंकि अजे सुबह सुबह दा टाइम है, धुप तेज तेज हो रही है, एक बकरियां दा चरवाहा बकरियां लैके अजे मदीने नूं निकलन लगा, इंदे कन्ना अंदर भी आवाज पै गई, एक कदे जमीन ते डिग पैंदा कदे उठ के खड़ा हो जांदा है, कदे जमीन ते डिगदा कदे उठ के खड़ा हो जांदा है। हजरत अबू बकर सिद्दीक दियां नजरां पईयां रसी अल्लाह तआला नूं, ते अबू बकर फरमांदे ने भतीजिया बकरियां वालिया की गल है, कदी डिगना है ते कदी खड़ा हो जाना है, गल की है। ए रो के आंदा चाचा क्या तुहानू नहीं पता आमिना दे लाल सानू यतीम कर गए, जगां दे पीर सानू यतीम कर गए ने, आमिना दे लाल नहीं रहे तशरीफ लै गए। हजरत अबू बकर दियां आही निकल गईयां, इत्थों दौड़ पे जल्दी जल्दी अपनी बेटी आयशा रसी अल्लाह ताला अनहा दे करे आए, ते मेरे पाक पैगंबर हजरात आप दा जस्ते पाक पिया होया है, ऊपर सफेद यमनी धारीदार चादर दिती है। बुखारी अंदर लिखे है हजरत अबू बकर नाले रो रहे ने, ते नाले नबी पाक दे चेहरे तू कपड़ा हटा के आमिना दे लाल दे मत्थे ते बूसा लिया, मत्था चूम लिया, नाले रोई जांदे ने ते कहिंदे की ने, और टुट गया लग मेरा के सिद्दीक ने,
टुट गया लक मेरा के सिद्दीक ने दिती जुदाई मैनू सोने रफीक ने आन के डिठा लेटे नबी शफीक ने ता चुम ले अचेरा पाक ताई हजरत अबू बकर रो रो कही जांदे ने ओ कहिंदा सिद्दीक पहला मैं मर जावंदा दुख हबीब वाला मैं थी जरिया नहीं जावंदा नबी मुहम्मद मेरी कबर ते आवंदा ता हुंदी आसानी मेरे ताई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर रो रहे ने अम्मी आयशा रो रही ने उम्मे सलमा रो रही ने नबी पाक दी बेटी फातिमा रो रही है हसनैन करीमैन रो रहे ने सईदना अली पाक रो रहे ने एक बंदा दौड़ के आया आंदा है अबू बकर जी उमर नू पता नहीं की हो गया आओ जरा उमर नू समझाओ रसी अल्लाह ताला नो हजरत उमर ने तलवार फड़ी है फरमांदे ने जेड़ा कहेगा हुजूर दुनिया तो तुर गए मैं उंदा घाटा ला देंगा हजरत अबू बकर आए इस परेशानी दे आलम अंदर मिंबर ते आए ते आउंदे ही खुतबा दे के कुरान पढ़िया वमा मुहम्मदुल इल्ला रसूल कद खलत मिल कबल हिरो सोलो अफाए माता औ कुतिलन कलब तुम अला आका बिकुम व मैयन कलिब अला आकी बई है फलई अजुर अल्लाह शैया वासा यजिल्ला हुशिया केरी जदू कुराने पाक दे मुकाम पढ़िया उमर समझ गए वाकिया यामीना दे लाल दुनिया तू तशरीफ लै गए ने उमर दियां लत्तां जवाब दे गईयां जमीन ते गिर पे एक बंदा और दौड़दा आया आके आंदा है अमीरुल मोमिनीन जी बिलाल नू पता नहीं की हो गया बिलाल जगदा फिरदा है आओ जरा बिलाल नू समझाओ आखो जरा रसी अल्लाह बोलो रसी अल्लाह ताला नो हजरत बिलाल दी तरफ अबू बकर सिद्दीक तुर पे ने जाके आंदे ने बिलाल ओए नबी पाक दियो यारो अपने आप नु सांभो हौसला कर बिलाल हौसला कर मैं बुढ़ा अबू बकर मजीद दुख सदमे तकलीफा बर्दाश्त नहीं कर सकता अपने आप नु सांभो हजरत बिलाल रो के आंदे ने अबू बकर प्यारिया मैं उमैया दा गुलाम सा उमैया दा गुलाम सा तू मैनू खरीदया अपनी गुलामी लई या अल्लाह पाक दी रजा ली खरीद के आजाद कीता हजरत अबू बकर रो के आंदे ने यार बिलाल क्यों इंज दियां गल्लां करी जाना है मैं ते अल्लाह दी रजा ली खरीद के आजाद कीता है बिलाल फरमांदे ने अबू बकर गल सुन ले जे अपनी गुलामी ली खरीदे आई मैं बिलाल तेरा गुलाम तेरी इजाजत दे बगैर एक कदम भी नहीं चुकांगा जे तू अल्लाह दी रजा ली खरीद के आजाद कीता ही फिर आजाद बंदे अपनियां मर्जियां दे मालिक हुंदे ने हुण मैं मदीने नहीं हो रहना क्योंकि मेरा मदीने दिल नहीं लगदा आमीना दे लाल तुर गए मिंबर खाली मुसल्ला खाली मैं बिलाल ने हुण इत्थे रह के की करना है हजरत बिलाल रो रहे ने ते कही जांदे ने ओ कहिंदा बिलाल रातां कालियां आईयां ने तुर गया सोना पईयां लंबियां जुदाइयां ने जिन्ना दी खातर मैं मारां खाइयां ने ओ चन दिसदा नहीं नबी पाक दुनिया तू तुर गए एक आप दी डाची है ऊंटनी है मेरे आका दी जुदाई अंदर रो रही
जट्टो जिमीदारो रब दी कसम है अगर जट जिमीदार एक दिन वांडे चला जाए जिंदे हाथ ते लियारी हिली होई मिलदी है एक दिन वांडे चला जाए नवे बंदे दे हाथ ते दुध नहीं देंदी ओपरा बंदा माल डंगरा पाणे अंदर आ जाए साडियां मज्जां गावां अड़िंगणा शुरू कर देंदियां ने अम्मियां साडे जानवर साडे नाल इन्ना प्यार करदे ने जरा सोचो नबी पाक दे जानवर हुजूर नाल किन्ना प्यार करदे होणगे आका दुनिया तू तशरीफ ਲੈ ਗਏ ਇਹ ਕਾਫ ਦੀ ਡਾਚੀ ਏ ਇਹ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੋਂਦੀ ਫਿਰਦੀ ਏ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਮਸਜਿਦ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੀ ਏ ਹਜ਼ੂਰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਆਪ ਦੇ ਘਰੇ ਆਉਂਦੀ ਏ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਇਹ ਰੋਂਦੀ ਫਿਰਦੀ ਏ ਸਹਾਬਾ ਪੱਠੇ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਆਸਮਾਨ ਦੀ ਤਰਫ ਵੇਖ ਕੇ ਰੋਂਦੀ ਪੱਠੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੀ ਸਹਾਬਾ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਆਸਮਾਨ ਦੀ ਤਰਫ ਵੇਖ ਕੇ ਰੋਂਦੀ ਏ ਇਹ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦੀ ਤੇ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੜੀ ਅਖੀਰ ਗੱਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਏ ਨਬੀ ਦੀ ਡਾਚੀ ਨਾਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨਬੀ ਕੀ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਦੱਸੋ ਨਬੀ ਦੀ ਡਾਚੀ ਨਾਮ ਉਜ਼ਬਾ ਸਦਾਵੰਦੀ ਨਬੀ ਦੀ ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਪੀਂਦੀ ਨਾ ਖਾਵੰਦੀ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਿਰੇ ਐਵੇਂ ਅਰੜਾਵੰਦੀ ਮੇਰਾ ਸਵਾਰ ਦਿਸੇ ਨਹੀਂ ਭੁੱਕੀ ਤਰਹਾਈ ਕਦੇ ਮਸਜਿਦ ਵੱਲ ਆਵਦੀ ਆਕਾ ਨਾ ਦਿਸਣ ਫਿਰ ਘਰ ਵੱਲ ਆਵਦੀ ਵੇਖ ਆਸਮਾਨ ਬੱਲੇ ਹਿੰਜੂ ਆਵਦੀ ਮਰ ਗਈ ਉਹ 15 ਰੋਜ਼ ਤਾਈਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਰੱਬਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਖਾਣਾ ਖਵਾਉਣਾ ਹੈ ਜੀ ਟਾਈਮ ਬੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਇਥੋਂ ਹੀ ਮੈਂ ਇਸੇ ਲਈ ਪੁੱਤਰ ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰ ਦੇਣਾ ਕੋਈ ਅਰਜਨ ਟਾਈਮ 1 ਵਜ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹ ਮੌਜ਼ਾ ਤੱਲੀ ਬਾਕੀ ਤਕਰੀਰ ਨਾ ਕਰ ਲਈ ਕੀ ਖਿਆ ਕੋਈ ਅਰਜਨ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਘੰਟਾ ਵੀ ਹੋਰ ਬਿਆਨ ਕਰ ਸਕਦਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਵੱਲਾ ਮੈਂ ਨਾ ਥੱਕਿਆ ਨਾ ਕਿਹਾ ਭਾਵੇਂ ਘੰਟਾ ਬਿਆਨ ਕਰ ਲਓ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਖਾਣਾ ਖਾਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰ ਦੇਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਬੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਦੱਸੋ ਕੀ ਕਰੀ अच्छा लो जी फिर चलो इंज करो 5-7 मिनट ला लें ताकि रबानी साहब जी दरखास्त से भी अमल हो जाए थोड़ी दरखास्त से भी अमल हो जाए मैं अर्ज करना चाहना जिस मुर्शद का असी कलमा पढ़िया है वह मुर्शद भी तशरीफ दुनिया तू लै गए थे रहना किसे भी बोलो आका फरमाते ने आप दे बूए ते जिब्राईल ते नाल मलकुल मौत भी आए से जिब्राईल आंदा सोने रब ने भेजे है फरमाया पहले हुजूर को इजाजत लो मलकुल मौत जी इजाजत मिले ते अंदर जाई इजाजत मिले ते अंदर जाना नहीं आका फरमांदे ने इनू इजाजत ते अंदर आ जाए मसला समझा रहे हैं जदू हुजूर ही नहीं रहे ते असा हजरात जानवर आपकी जुदाई अंदर रो रहे सहाबा रो रहे ते आमीना दे लाल दे सहाबा गमगीन ने ते आज मेरे भरा शुरलियां बजा रहे पटाखे मोटरसाइकिल दियां बांसरियां कड़ के दौड़ा रहे खुदा दी कसम दीन नहीं जे हैं कबड्डियां हो रही मुल्तान बेपरदा औरत नु बिठा के आंदे परी आई है ओनू घुमाया पूरे मुल्तान कल फिर केस हुंदा चल पिया वो रोई जांदी है थाने आंदी मैनू 30,000 मुकमका होया है कि असी तुहानू इहदे ते बिठा के मेकअप करके चक्कर लवाना पैसे वसूल करने 30,000 दांगे वह आंदी मैनू 10,000 दिता मेरा बकाया 20 दियो अस्तगफिरुल्लाह बैतुल्लाह दा नक्शा बना के रौज़ा रसूल दा नक्शा बना के खोते रेड़े ते लद के गलियां दे अंदर दिखा रहे खुदा दी कसम ए तीन नहीं है अज लोग शुरलियां बजा रहे ते कदे सोचिया है जड़िया बीबिया डांस फुल फड़े ने ते डांस कर रही हुजूर की आमद मरहबा शर्म नहीं आती अस्तगफिरुल्लाह फातिमा दा बाबा 12 रबीउल अव्वल नूं तुर गया है ये डांस कर रही फातिमा रो रही है ये झूमर पाल्टी कर रही मैं ईमानदारी ना मैनू जवाब दो सहाबा रो रहे जानवर रो रहे ने कदे सोचिया है आपकी सकी बेटी फातिमा का की बनया होगा रसी अल्लाह उता सही रवायात अंदर आउंदा है इमाम कायनात दे बाद आपकी बेटी फातिमा 6 माह तक जिंदा रही
एक दिन भी कदे हसी नहीं, अब्बू दी जुदाई अंदर रोंदी रहंदी है। तुर गए बाप मोहब्बतां वाले ते ले गए नाल हासे, दिल नहीं लगदा मोहम्मद बख्शा हुण जाइए केड़े पासे। इत्थे मैनू मियां मोहम्मद बख्श मरहूम रहमतुल्लाह अलैह याद आ गए, एक दो जुमले सुन लिया जे मेरी तरफ को। वीर वीरां दे दर्दी हुंदे ते वीर वीरां दियां बाप सिरां दे ताज ने हुंदे ते मावां ठंडियां छावां। शाम पई अते दी गरवेला अते पंछी घरां नूं आए, ओ नहीं आंदे मोहम्मद बख्शा ते मौत जिनां नूं ले जाए। कल्ला हाथ कल्ला हाथ कदी नहीं तुपदा, एक दूजे नूं धोवे बाज सजना बाज। मोहम्मद बख्शा ते कौन किसे नू रोवे। सैयदा फातिमा छे मां जिंदा रहियां, हमेशा अब्बू दी जुदाई अंदर रोंदियां रहिंदियां, अखां जुआं सुजारी ने आउंदियां चेते जदों वफावां बाप दियां, आउंदियां चेते जदों वफावां बाप दियां। अथरों निकलन वेख रावां बाप दियां, अपनी हस्ती अपनी आन बेच दिंदा बच्चियां लईओ, अपनी जान भी बेच दिंदा बच्चियां दे नाल चल दियां सावां बाप दियां। गुस्से विच भी बाप मोहब्बत करदा ए, धुप्पां बारिश पाले सब कुछ जरदा ए, संगने रुख दे वांगू छावां बाप दियां। अथरू निकलन वेख रावां बाप दियां, बाप कदी भी हिम्मत टुटण देंदा नहीं, बाप कदी भी हिम्मत टुटण देंदा नहीं, रहिंदा सिर ते ओ कदी भी डिगण देंदा नहीं, कंड नहीं लगण देंदियां बावां बाप दियां। अथरू निकलन वेख रावां बाप दियां। एक बारी पढ़ो रब्बी रहम हुमा, पढ़ो रब्बी रहम हुमा कमा रब्बा यानी सगीरा। मोहतर मौलाना साकब रबानी साहब आंदे ने दो कु शेर सुना दे, बाकी उधार है। 15 नवंबर मौजा तली सारे उलमा इंशाल्लाह आएंगे, तुसी भी आओगे पक्की गल। उते उस्ताद जी मेरी आखिरी होगी पुत्र तकरीर या पहली, आखिरी तो पहले उते कोई 12:30 बजे मेरा बयान होना है। मैं ते हुण तरला कर रहा कि मेरी पहली करा दियो, मैं ते भावे मगरब टाइम करा देन मैं ते राजी हाँ, वह हर हाल इन्हां दी मर्जी है। हुण इंशाल्लाह पहुंचोगे ना उते। अल्लाह वरगा जमाने मां बतावा कौना सखी होवे, जड़े ते मांगता नबी होवे, जड़े ते मांगता अली होवे। कल पुत्र तेरे सहुरे दे पिंड तकरी करके आया, लोग खलो खलो सुभान अल्लाह कहंदे सी, हुण तेरे इलाके जाए इत्थे कोई भी सुभान अल्लाह नहीं कहंदा। अल्लाह वरगा
जमाने मां बतावा कौना सखी होवे जड़े ते मांगता नबी होवे जड़े ते मांगता अली होवे जिन्ना उची कहोगे उतनी जल्दी जान छड़ांगा दिया देवे अल्लाह जी मर्जी पूत देवे अल्लाह जी मर्जी दिया देवे अल्लाह जी मर्जी पूत देवे अल्लाह जी मर्जी किन कुछ भी न देवे अल्लाह जी मर्जी है सारा माजी अल्लाह जा कमाल अल्लाह जे सिवा कोई नहीं से दुख देवे जो ना टाल अयूब अनवर साहब साडा छोटा भरा साडा वीर फरमा रहे कि लोरी दे दे लोरी लेनी जे कि सुननी जे कहिंदी चुमके हलीमा सरकार नु शाला नजर न लगे मेरे लानो माशाल्लाह जाग पे ने उत्थे जद कल जिथे टिब्बे प्रोग्राम से ना कारी खुशी मोहम्मद अजहर साहब मेरे उस्ताद ने वो फरमा रहे सन के मौजा तली मेरे नानकियां दा पिंड है ते वो मेरे उस्ताद ने मेरे वालिद साहब दे मदरसे दे क्लास फैलो उन्हां नाल डबल रिश्ते ते हुण कारी साकब साहब रब्बानी असलम रब्बानी साहब नाल इन्हां नाल भी कई कई डबल रिश्ते हो गए ने आखरी आखरी फरमाइश सुन लो कहिंदी चुम के हलीमा सरकार नू शाला नजर न लगे मेरे लाल नू शाला नजर न लगे मेरे लालो जांदी बारी डाची मेरी माहली मां करी जांदी बारी डाची मेरी पीछे पीछे रही है जांदी बारी डाची मेरी पीछे पीछे रही है आंदी बारी सारे तो अगे लंग गई है पर लग गए ने उड नींदी चाल नू पर लग गए ने उड नींदी चाल नू शाला नजर न लगे मेरे लाल और अगले दो जुमले भाई अयूब साहब जी फरमाइश थे सुनो जरा ध्यान नाल आखे हलीमा लोरी में सुने निया तू सो जा सोना झूला में झूले निया जरा जाग पो बस है दो जुमले बाद मैं दुआ करन लगा आखे हलीमा लोरी में सुने निया तू समझा सोना झूला में झूले निया माहली मां फरमा रही मेरे हाथ दसीते सोना पा तू चोले सजी बात चुको खा मेरे हाथ दसीते सोना पा तू चोले उंगली पकड़ के चल होले होले जदू नबी पाक बचपन अंदर होली होली तुरदे मां हलीमा बिंदी ते फरमारी चा पैर सोहना चा पैर सोहना ते मैं चाल बिनिया तू समझ सोना झूल में झूले निया अगला जुमला बड़ा कमाल इधर मेरी तरफ वेखो घर बेच हलीमा फिर दी हस दी मेरी तरफ वेखो जागो एक गल मैं करन लगा जुमला मैं मोहब्बत ना पढ़ा नबी पाक दी मोहब्बत ते जितने नबी पाक दे दीवाने परवाने बैठे मोहब्बत ना जरा सिद्धे पदरे एक बारी जागो खा सिद्धे हो खा पैरा पारो हो जदों जुमला मुकम्मल होवे सारे भरा मेरे दोस्त बुजुर्ग
बुजुर्ग खड़े हो के बाजू चुक के उच्ची कहना सुभान अल्लाह, कम अज कम तुहाडी आवाज मौदा तल्ली तक जाए। पहले जुमला सुनो सीधे पदरे वो जरा पप्पा पार, जुमला मुकम्मल होए ते उठ के खलो के सुभान अल्लाह कहनी है। पहले जुमला सुनो मेरी तरफ देखो, घर विच हलीमा फिर दी हसदी, घर विच हलीमा फिर दी हसदी, सकियानु अयूब ओ फिर दी दसदी, क्या मैकू ए हसेंदा है। हुण तुहाडी मुहब्बत दा पता लगना है, मैकू ए हसेंदा है, मैकू ए हसेंदा है, इकू मैं हसेनिया। मैं को ए हसेंदा है, इको मैं हसेनिया, तू सोना सोना झूलमे झूलनिया, आखे हलीमा लोरी मैं सुनिया, तू सोना सोना झूलमे झूलनिया। मोहतरम भाई अयूब अनवर साहब मुआविनीन, अल्लाह सारे दी मेहनत कबूल फरमाए। मोहतरम फाजल भाई मुहम्मद साकब रब्बानी साहब, अल्लाह इन्होंने जजाए खैर दे। बाकी गल्लां 15 नूं मरकज बैतुल हमद अड्डा रंग शाह हकीम अबू सुफियान हमजा जट साहब, माशाल्लाह अजकल इन्हां दी हिकमत बड़ी उरूज ते जा रही है। हकीम अबू सुफियान हमजा जट साहब दे कोल मुस्तकिल खुतबा जुमा कारी अमजद जवेद सिद्दीकी साहब, तुसी पहले माशाल्लाह कलाम सुने हैं ते बड़े शानदार खतीब ने, मुस्तकिल जुमा पढ़ाते ने, ते इंशाल्लाह कदे तशरीफ लै जाओगे ना कदे कदे, हर जुमे मोहब्बत ना जाओ तो क्या बात है। चलो इस जुमे इंशाल्लाह पहुंचोगे उ, चलो मेरे ऐलान मैं मोहब्बत ना तो दावत दे रहे हैं। सारे मरकज अपने ही ने, ते जरा अड्डा रंग शाह क्योंकि तुम्हें पता है जमाती अहबाब होते थोड़े ने, उस मरकज नु भी आबाद करो, अल्लाह कबूल फरमाए। कोई अर्ज नहीं, गुसल दिता जा सकता है अगर खामद फौत हो गए, औरत गुसल दे बीवी होती, ते जे बीवी फौत हो गई है ते खामद गुसल दे। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो नु उन्हां दी बीवी आसमान ने गुसल दिता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा अगर मेरी जिंदगी अंदर तू तुर गई तो मैं तेनू आप गुसल देंगा। जनाजा पढ़ना बाद ना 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 ना, बीवी फौत हो गई एदा मुंह ना वेखो, क्यों निकाह टुट गया, गैर महरम हो गया, अस्तगफिरुल्लाह। ये फजूल बातें ने, इन्हां दा कुरान और सुन्नत नाल कोई ताल्लुक नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बीवी सैयदा खतीजा आप दी जिंदगी अंदर मक्के फौत हुईयां, हजरात आप दी दूसरी बीवी सैयदा सैनब मदीने फौत हुईयां, जनाजा खुद नबी पाक ने पढ़िया है, ते सैयदा खतीजा नू खुद कबर अंदर उतर के नबी पाक ने खुद लहद अंदर उतारिया है। बीवी फौत हो गई है, अगर खवातीन दीगर गुसल देन तो ठीक है, अगर कोई ऐसी हजरात जरूरत पैगी खुद खामद गुसल देना चाहता है तो शरी नुक्ता नजर नाल जायज है, कोई हर्ज नहीं। खामद जनाजा भी पढ़े ते कब्रस्तान भी नाल जाए, चार पाई नू भी मोटा कंधा दे, सब कुछ जायज है। जेडे लोग आते हैं कंधा भी ना दे ते फारग है, इन बातों का कुरान और सुन्नत नाल ताल्लुक नहीं। अल्लाह पाक सही माने अंदर अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अच्छा भाई अयूब साहब दे वालिद अनवर साहब और इन्हां दी दादी जान उन्हां वास्ते दुआ करना, अल्लाह पाक कब्रां नूं जन्नत दे बाग बगीचे बनाए। वालदा मुहतरमा फौत हो गई, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना, अयूब भाई दी वालदा और जितने मेरे भाई जिन्हां दी अम्मी अबू फौत हो गए, अल्लाह सारयां नूं माफ करे। एक भरा बीमार है बुरे हस्पताल दाखिल है, कई भरा हस्पताल अंदर दाखिल ने, अल्लाह सारे मुसलमानों को तंदुरुस्ती दे, आमीन कहो।
بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین اللہم صلی علی محمد وعلی محمد کما صلی علی ابراہیم وعلی ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی محمد کما بارک علی ابراہیم وعلی ابراہیم انکا حمید مجید دوسری گزارش گل یاد آگئی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جدو دنیا تو گئیاں حضرت علی نو وصیت کیتی علی جدو میں دنیا تو جاواں تے غسل وی تو مینوں دیوی تے جنازہ وی علی تو ہی میرا پڑھائی حضرات اور بھی کافی دلائل نے وضاحت ہو گئی ہے اللہ پاک ساڈی اج دی حاضری قبول فرمائے یا اللہ جتنے بیمار گھر اندر اسپتال اندر سبنا بیماراں نو مکمل تندرستی عطا فرما یا اللہ جو ساڈے فوت ہو گئے قبراں نو جنت دے باغ اور بغیچے بنا بھائی ایوب صاحب دے والدین دادا دادی جان رشتہ دار دیگر بہن بھائی جو اپنے پیارے فوت ہو گئے سارے نو معاف کر دے محترم مولانا ثاقب ربانی صاحب اسلم ربانی صاحب خطیب پاکستان قاری احمد حسن ساجد صاحب چودھری خالد صاحب علماء مہمان طلباء سبنا دی حاضری قبول فرما حکیم ابو سفیان حمزہ جٹ صاحب اے جتنے میرے بھائی بزرگ آئے نے قاری امجد صاحب تشریف فرما نے موضہ تلی تو کل اوتھے بھی پہنچے سن ٹبے اللہ بھائی قاری امجد صاحب دے والدین نو بھی جنت الفردوس اندر اعلی مقام دے آمین کہو ان علماء دی منت اللہ پاک قبول فرمائے اج دا پروگرام قبول فرما کے بھائی ایوب صاحب ان دے رشتہ دار عزیز و قارب سبنا دے رزق مال ایمان اندر اللہ پاک برکت عطا فرمائے مہمانا واسطے کھانا بنوایا شاندار اشتہار بنوائے حضرات سون منگوایا خرچہ کیتا اللہ پاک بھائی ایوب صاحب دا خرچہ تاں قبول فرمائے الحاج حاجی ظفر صاحب انہاں دے بیٹے محترم بھائی عبد الرحمان صاحب بھائی ناصر صاحب تشریف لے آئے نے اکاڑے تو چل کے اج دا پروگرام ریکارڈنگ کرن واسطے اللہ پاک انہاں دے والد محترم حاجی ظفر صاحب نو مکمل تندرستی والی لمبی زندگی دے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یا اللہ ساڈے ملک پاکستان نو امن و سکون دا گہوارہ بنا ساڈی پاک فوج پاک آرمی دی مدد فرما آرمی دے نوجواناں دی مدد فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و اہل بیت اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین